तो दोस्तों अगर आपके पास एक लावा कंपनी का स्मार्टफोन है, लावा कंपनी के स्मार्टफोन में अगर आप लोग किसी को कॉल करते हैं, कॉल करने के बाद अगर आगे वाले पर्सन का आवाज़ आपको सुनाई नहीं देता है या फिर आपका आवाज़ आगे वाले पर्सन को सुनाई नहीं देता है, अगर आपके स्मार्टफोन में कुछ इस टाइप का प्रॉब्लम आ रहा है तो इस वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तो यहाँ पे देखिए इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको आपके स्मार्टफोन में एरोप्लेन मोड जो होता है इसको एक बार ऑन ऑफ करना है। उसके बाद आपको आपके स्मार्टफोन में सेटिंग ऑप्शन ओपन करना है। सेटिंग ऑप्शन ओपन करने के बाद बहुत सारी सेटिंग आपको यहाँ पे नज़र आ जाती है। तो नीचे की साइड में देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा ऐप एंड परमिशन का, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करते हैं सबसे ऊपर एक ऑप्शन आता है ऐप मैनेजर का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद 3 डॉट्स के ऊपर जैसे आप लोग क्लिक करोगे शो सिस्टम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और नीचे की साइड में देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे कॉल मैनेजमेंट का, इसके ऊपर जैसे आप लोग क्लिक करते हैं सबसे ऊपर एक ऑप्शन आता है स्टोरेज, इसके ऊपर जैसे आप लोग क्लिक करोगे क्लियर कैचे वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, क्लियर डाटा वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और नीचे की साइड में जो ओके ऑप्शन है आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको बैक आ जाना है। जैसे आप लोग यहाँ पे बैक आओगे उसके बाद देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आता है सिस्टम मैनेजमेंट या फिर एडिशनल सेटिंग, इसके ऊपर जैसे आप लोग क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए नीचे की साइड में एक ऑप्शन आपको देखने को मिलता है बैकअप एंड रिसेट का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा रिसेट नेटवर्क सेटिंग करके, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन आता है रिसेट सेटिंग, इसके ऊपर जैसे आप लोग क्लिक करते हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपके स्मार्टफोन को एक बार रिस्टार्ट करना है। जैसे आप लोग रिस्टार्ट करोगे तो आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा।